तो दोस्तों आज है IVL का दूसरा दिन। हम आपको दूसरे दिन लेके जा रहे हैं गांव की हरियाली दिखाने के लिए। तो ये बच्चे बैठे हुए हैं। आज मेरे साथ दिनकर भी उपलब्ध हैं। ये देखिए दिनकर जी को। यही बच्चों की पाठशाला जो पिछले या चैनल था, ये बच्चों की पाठशाला यहीं बनाते थे। अब ये पता नहीं क्यों नहीं बनाते हैं। मैंने बहुत प्रेस किया लेकिन नहीं बनाया इन्होंने। अब चलते हैं खेत की तरफ। ये देखो हरियाली सुबह सुबह एकदम है। ये सब जगह आपको हरियाली ही हरियाली दिखेगी। ये देखो बांस का पेड़ है। ये गांव में से अंदर से जाते हुए हाईवे की तरफ चलेंगे हम। और आपको बताना चाहेंगे कि आज वहाँ पर मेरे खेत के सामने बन रहा है, तो मैं उसका लाइव वीडियो आपको दिखाऊंगा। तो वीडियो में बने रहिएगा लास्ट तक कि हाईवे कैसे बनता है। मशीन से भी वो भी दिखा दूंगा। तो ये रास्ता है जा रहा है जो कि मेरे गांव में से। बहुत से बच्चे, तो वहाँ पर काफ़ी भीड़ होगी वहाँ पर मशीन के पास। ये बच्चे मॉर्निंग वॉक करके आ रहे हैं। बाकी और 1 घंटे पहले अंधेरे ही जब थोड़ा बहुत रहता है तो बहुत से लोग मॉर्निंग वॉक पर जाते हैं गांव में। वैसे शहर में भी लोग पार्क वगैरह में जाते हैं। गांव में क्या होता है, लोग रोड पकड़ करके ही चलते रहते हैं। तो वीडियो में बने रहिएगा। तब कुछ देर के लिए मैं वीडियो को पॉज कर रहा हूँ। मशीन के पास जब पहुँचूँगा रोड बनते समय तो दिखाऊंगा। तब तक के लिए वीडियो में बने रहिए आप। तो ये थोड़ा नज़दीक पहुँचते हुए अब हम अपने खेत की तरफ। अगर आपको दिख रहा होगा तो ये कंस्ट्रक्शन चल रहा है ना, वो रहा आगे, काफ़ी दूर है अभी। तो ये मैं अब खड़ंजी वाली पर आ गया रोड पर। पीच रोड खड़ंजा, फिर सीधे नेशनल हाईवे 31। ये है यहाँ का सीन। ये देखो दिनकर जी वहाँ पर प्लास्टिक हमारे खेत के आगे पहुँच गए हैं और ये डालने वाले हमारे खेत के सामने हैं। स्प्रे वाले बीचों बीच हैं यही ना, वो है पोकलेन। तो ये है देखो, कल भी इसी रास्ते से मैं गया था जो कि पार्ट 1 में आप लोगों ने देखा होगा। ये IVL का पार्ट 2 है। बने रहिएगा, मशीन चालू कंडीशन में आज आप लोगों को दिखाएंगे कुछ देर के लिए।
ताकि अगर रोड भविष्य में कभी टूटे फूटे तो वहीं कटिंग पर जा कर के रुक जाए और वो जितना वो टूटा रहे वो निकाल करके दोबारा बना सके आसानी से, इसलिए वो ऐसा किया जाता है। तो इस साइड चले देखकर जी, दाहिने साइड से आ जाओ इधर आओ। काफ़ी अच्छा काम किया है यहाँ पर उन्होंने। गिरना मत, फिसल रहा है पैर पूरी पर। ये है स्प्रे मशीन। हो सकता है आप लोगों को स्प्रे करते हुए भी मैं दिखाऊं। ये देखो होने लगा वो। ये देखो स्प्रे होने लगा है, ऊपर से छिड़काव किया जाता है मजबूती के लिए, और बारिश वगैरह हो तो कोई नुकसानी ना हो।
ये अब हम घर को वापस जाते हुए काफ़ी 2 घंटे दिन भी बीत गए, एक घंटे लगभग रुका था मैं यहाँ पर।